पिछले एपिसोड में आपने देखा होगा कैसे हमने डेजर्ट सैंड ड्यून वाले रिसोर्ट से चेकआउट करके मैरियट जैसी लग्जरी होटल में स्टेकेशन स्पेंड किया. साथ ही साथ मैंने पहली बार राजस्थानी खाना खाया, सॉ राजस्थानी आर्किटेक्चर एंड ऑल्सो बॉट सम हैंडलूम फ्रॉम द लोकल मार्केट. और अब कंटिन्यू करते हैं हमारा जैसलमेर का सफर. Good morning, you guys. It's a fresh new day. I'm headed out for breakfast now, and we've woken up a little early than we are usually on this trip because we are going to try to explore a little bit of Jaisalmer and not just chill in our rooms. So, abhi pehle hum nashta karenge, aur iske baad we are headed out to Kuldhara village, and then we are going to the fort, the one and only Jaisalmer fort, which is very famous. Yeah, you can come and watch me drink my morning coffee. Vegetables, dry fruits, very healthy detox. Oh ho! This is detox. फिर पूरा दिन खाओगी बैठ के लाल मांस लाल मांस लाल मांस. Dressed up and ready to go day 3 in Jaisalmer. Just before we leave for our tourism thing, I'm gonna get some nice photos on the property because I love the Marriott property over here. So kal raat ko we were touring the entire place to see where all I can get my photos today. So abhi hum wo karenge. Me and dad, my mom is already sleeping in the room again after breakfast. So yeah, I love the fresh makeup look. I'm not wearing any earrings. I've just done a heavy choker. Love this choker. Let me show you the full outfit in the mirror. Wearing this very nice flowy skirt. This is from India. My shirt, white satin shirt, is from Zara. Choker, I already told you. My sunglasses are from Gucci and my Nike Air Force Ones, as always. ये की जूते मैंने carry किए trip पे. So now let's go. Sun is quite harsh over here. यहाँ पे लेते. It's so cold. It's really really cold. I have to take reel and photo both. Okay. Reel क्या होती है और photo क्या होती है? Reel मतलब video और photo मतलब photo. Photo क्या होती है मतलब? मास्क और ये चाबी मेरी तुम्हारी जेब में डालो पहले. I will prop you guys here. First, I did a tuck and drape for my photos. But now, since we are going to Jaisalmer Fort and there'll be like a lot of people over there, I don't want to like have attention to unnecessary details on my outfit. So I'm just gonna button up my shirt. Should I tie or should I tuck? I think I should tie. I know. Yeah, this is better. ये थोड़ा सा मॉडेस्ट है, थोड़ा केयरफुली मॉडेस्ट चाहिए उसमें. लाइक आई एम टक्ड इनटू माय ब्रा, तो दैट्स मोर क्लीवेज. दिस आई कैन टक लाइक दिस आल्सो इफ आई विश, व्हिच लुक्स यस गुड. या दिस लुक्स गुड. इसमें जितना बटन चाहिए तुम डाल सकते हो. एंड पीछे से आज यू कैन टक इट इन. क्लीन look. Before I had tucked it inside my bra, so you will get a deeper cleavage like that. But I don't want that because I'm going to public places now. So I would rather dress like this, which is modest. Everything is concealed, covered, and ponytail bhi dal deti hu wapas. Achhi khasi thandi hai Jaisalmer mein. Mumbai jaake jo garam hone wala hai is thandi ke baad. जो फर्स्ट लिविंग फोर्ट वो चित्तौड़गढ़ है, सेकंड जैसलमेर किला है. ये किला टोटल 5.1 किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है. 3,500 से 4,000 लोग इस फोर्ट के अंदर रह रहे हैं.
टू कम्युनिटी मिल के शुरू से रहते हैं, एक राजपूत एक ब्राह्मण। मम्मी अपने को कुछ भी गाइड का एक्शन नहीं मिल रहा, पापा अकेला ही पैसा दे रहे हैं ना। 50 रुपया तुमको देंगे गाइड का पैसा। हेलो भैया, नमस्ते। नमस्ते नमस्ते जी। तो माइन्यूट डिटेल्स, सो पेशेंट। ऊपर जितना पेंटिंग के वन हेयर ब्रश से फिनिश विद जैसलमेर फोर्ट। तो अब हम जा रहे हैं कुलधारा विलेज, विच इज़ बेसिकली, सो देर इज़ अ लॉट ऑफ स्मॉल स्मॉल हेरिटेज प्रॉपर्टीज इन साइड जैसलमेर, बट वी आर चूजिंग टू लाइक स्किप एंड एलिमिनेट वॉट एवर इज नॉट दैट ग्रेट और डज नॉट होल्ड दैट मच हिस्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन, बिकॉज अब लाइक सलीम सिंह की हवेली करके कोई है, बट उसका वो जो सलीम नहीं है ना, सालिम सिंह, सालम सिंह, सालम सिंह, बट उसका वो जो है इंसान, उसका मेन थिंग इज दिस कुलधारा विलेज, विच इज सपोज टू बी अ हॉन्टेड विलेज, बट हॉन्टेड नहीं है, उसका अलग ही हिस्ट्री है, विच वंस वी गो देयर इफ द गाइड इज टेलिंग देन आई विल पुट दैट, अदरवाइज आई विल टेल यू ऑल लेटर। लॉट ऑफ पीपल हैव रिपीटेड दैट अगेन एंड अगेन, सो आई थिंक दैट इज लाइक मेजर। इट्स ऑन द सेम ट्रैक वेयर द सैंड ड्यून्स वॉज, सो वी कुड हैव डन दिस एग्जैक्टली वेन वी वर कमिंग बैक फ्रॉम दामोदर, दैट इज द सैंड ड्यून्स, बट वी चोज नॉट टू, आई डोंट नो व्हाई, तभी पता नहीं था हमको इसके बारे में। अभी हम जा रहे हैं पूरा सिटी से, वैसे तो सिटी इतनी छोटी है जैसलमेर, लाइक विद इन 30 मिनट्स यू विल बी इन एंड अराउंड दिस एंटायर सिटी। थेपाली वाले ब्राह्मण एंड दे हैड बिल्ड 84 विलेजेस बट दे हैड टू अबैंडन इट ओवरनाइट बिकॉज ऑफ द पर्सिक्यूशन। Because of the persecution of Salim Singh, jiska wo hai haveli jidhar hum nahi gaye, kyunki he did all this. A powerful minister of Jaisalmer, to drought and earthquake, the village remained abandoned since the early 19th century. So last wala guide bola ki ye village pe shrap diya brahmanon ne nikalne se pehle, isliye koi bhi aake raha nahi hai iske baad. They call it haunted village, but aisa kuch haunted nahi hai, koi mara nahi hai idhar. To haunt with spirits, it's just that people have left, real alive people have left overnight, all the brahmans who used to stay here, because Salim Singh wanted the daughter and they didn't want to give unity in strength. These are the ruins of Kuldhara. शायद उधर और भी है वो टेम्पल वगैरह जो दिख रहा है पीछे। रेस्टोरेंट जाएंगे खाना खाने के लिए। अबैंडन्ड विलेज चेक। These are only all the ruins and remains of Kuldhara village that are left. अच्छा हो गया लोग छोड़ के चले गए इधर से। इधर मैं देखता हूँ ये रोड की वजह से उन लोग की गाड़ी के सस्पेंशन की बात। उन लोग के पास गाड़ी नहीं थी। पर अभी तक जिंदा होते तो होती थी ना। तो उन लोग बेटर रोड बना दिए गवर्नमेंट से। नहीं यार इधर वाईफाई भी नहीं है। पूरा गांव इकट्ठा होके एक साथ खाली किया वो यूनिटी के लिए। देखो 84 विलेजेस एक विलेज में। हाँ ये पूरा कुलधारा में 84 विलेजेस, सब लोग साथ कुछ बना रहे लगते। एक लड़की के लिए की सेफ्टी के लिए सीधा प्रायोरिटी। ओके वी आर नाउ गोइंग टू सूर्यगढ़, दिस इज अनदर वन ऑफ द लग्जरी होटल्स दैट इज देयर इन जैसलमेर, एंड आई डिडंट नो अबाउट इट एट ऑल, माय मॉम अपेरेंटली न्यू, और जब से आए तब से शी इज लाइक सूर्यगढ़ में बुकिंग क्यों नहीं, सूर्यगढ़ में बुकिंग क्यों नहीं की। नाउ आई डिडंट नो अबाउट इट, दैट्स द रीजन आई डिडंट डू, एंड सिंस माय एजेंट डिड ऑल द बुकिंग्स एंड ऑल्सो अपेरेंटली ऑन आवर डेट्स बिकॉज आवर डेट्स वर ब्लैक बिकॉज यू लाइक टू स्टे इन लग्जरी। या ऑफ कोर्स, सो
बट हमको वो नहीं मिला क्योंकि दो रूम नहीं थे आई थिंक सूर्यगढ़ में, दैट्स व्हाट माय एजेंट टोल्ड मी एंड आई वाज आल्सो चेकिंग, तो दो रूम नहीं अवेलेबल थे, एक ही रूम अवेलेबल था. बट हमने वो प्रॉपर्टी नहीं देखी, इतनी अच्छी प्रॉपर्टी है बाहर से ही, इट्स मैसिव एंड कभी वापस जैसलमेर थोड़े आएंगे. तो नाउ वी आर गोइंग फॉर लंच ओवर देयर जस्ट टू चेक आउट द प्रॉपर्टी, सी द प्लेस, क्योंकि इन इट सेल्फ ओनली इट लुक्स लाइक अ मॉन्यूमेंट फ्रॉम आउटसाइड. आई डोंट थिंक इट इट डजंट हैव एनी हिस्ट्री एंड ऑल टू इट, इट्स जस्ट अ लग्जरी मॉन्यूमेंट. मैरिट में देने का है तो 5,000 इधर देवे ना यार. बट वैसे भी अपन मैरिट में नहीं खाने वाले थे आज. अभी हम अंदर नहीं जा पाए, बट अभी हम रात को शायद आएंगे. उसके लिए रिजर्वेशन लेना पड़ता है कॉल करके, ऐसे मुंह उठा के नहीं चल सकते. नोटेड पॉइंट टू बी नोटेड मम्मी. अंगारा रेस्टोरेंट इज मेन सिटी में, ओनली एयरफोर्स सर्कल के पास कुछ है. अच्छा ही दिख रहा है वो भी. अच्छा दिख रहा है ना. हाँ, सेकंड रेटिंग है ये जो भी ब्लॉग पोस्ट है उस पर. मैरियट का खाना भी कल रात को अच्छा ही था, मतलब हम लोग ने उधर खाए थे. बट सूर्यगढ़ आई वॉन्टेड टू सी द इंटीरियर, आई वॉन्ट सी वॉट इज द हाइप अबाउट. कॉस्टिंग वाइज मैरियट एंड सूर्यगढ़ वॉज द सेम. सूर्यगढ़ इज लाइक अ पैलेशियल. या इट्स अ पैलेशियल प्रॉपर्टी. या बट वी हैवंट स्टेड. द कार्विंग्स एंड ऑल दैट, इट्स नॉट लाइक अ अपार्टमेंट, इट्स लाइक अ पैलेस. लाइक मैरियट हैज अ ब्रांड आइडेंटिटी ना, तो वो मेंटेन करता है. सूर्यगढ़ इज मोर लाइक रॉयल इश. दो मिनट में काया हुआ लड़के अभी मैंने कॉल की तो 12 लोगों का ग्रुप का टेबल कैंसिल हो गया है सूर्यगढ़ में. तो हमको टेबल मिल गया लंच के लिए, डिनर के लिए नाउ दे आर बुक्ड. बड़ा मस्त है. पहले से एक दिन पहले से तुम लोग बुकिंग कर लो इफ यू वांट टू हैव फूड आल्सो एट सूर्यगढ़, बिकॉज़ रूम्स तो हमको मिले नहीं, फूड भी बहुत मुश्किल से मिल रहा है अभी उधर. योर डैड इज अ लोकल ड्राइवर, ही ड्राइवन ऑन दिस सेम रोड सिंस सिक्स टाइम्स. तो मेरे को दे सकते हो गाड़ी ऐसा? इट्स नो, ही इज नॉट कंप्लेनिंग, बट वी आर जस्ट डेजिग्नेटिंग हिम टू बी अ लोकल ड्राइवर. मिल गया रिजर्वेशन अंदर. मंजीत जी से बात, मंजीत जी से बात. Mother wants somebody to shower. Petals on her and bajao dholak as she's entering Suryagarh. That's royalty. Nobody's gonna do it though. They are doing it. Not for you. Of course they'll do it. Tumko Marriott mein turban pina hai na, bas wohi. Ye wow ya. कैसा लगा आपको सूर्यगढ़ में खाना खाके मैडम? सूर्य का वो हुआ ही नहीं. बहुत अच्छा लगा खाना. गाइस हाईली रेकमेंड, 10/10, वेरी गुड रेस्टोरेंट आल्सो. नाउ नेक्स्ट वेयर आर वी गोइंग मॉम? से फॉर व्हाट विल आई बैंग द ड्रम? आई डोंट वांट सच फोटोज, देयर आर पीपल टू बैंग दिस ड्रम. यू सन इज सो गुड ओवर हियर. इधर ठंडी में ऐसा धूप अच्छा लगता है. मैंने बहुत सनस्क्रीन लगाया है वैसे. वेयर आर वी गोइंग? आर वी गोइंग टू व्यास छतरी नाउ? ओके, नेक्स्ट स्टॉप. देयर इज नो आइटिनरी. दिस ट्रिप इज वेरी स्पॉन्टेनियस.
Now we finished Suryagarh and now we are going to Vyas Chhatri. It was so beautiful, Suryagarh. 10 on 10 recommend. It was really worth it. The food was so delicious. It's honestly the best food we've eaten so far in Rajasthan. And Rajasthan only, Barmer. Aur matlab sab khana mila ke aaj ka khana, everything was paisa vasool. Because even the lassi was like a faluda. That's how heavy and delicious the lassi was in Suryagarh. And if you have one lassi, it is... Yeah, even if you have one lassi, your stomach will fill. Itna achha khana tha. Aur place bhi bahut achhi thi. So like the whole vibe of everything was really worth it. Pre-wedding shoot chal raha hai. Koi... Imagine. Aur tumko aane dar lag raha hai. That's because Chhatri is supposed to be a... Umbrella. No. It's a canopy for the dead, no? It's a sort of a funeral. No, not funeral. What is it called? Epitaph. Keep quiet. It is... What is that tomb, called? Tomb. Tomb, yeah. I couldn't... Epitaph. Shut up. अरे यार उसको उसको क्या बोलते शमशान घर को क्या बोलते हैं इंग्लिश में क्रिमेटेरियम यस शमशान घर ऑफ अ सॉर्ट ऑफ ब्राह्मण्स आई थिंक आई वांट टू से आई एम नॉट वेरी श्योर डोंट कोट मी ऑन माय हिस्ट्री बट या सो बेसिकली माय मॉम इज स्कैर्ड कि उनके स्पिरिट्स भी अच्छे होंगे उनके लिए छत्रिया बनी थी सोचो क्या अभी लेके आ जाना फोटो बट इसके फोटोज लेके आ सारा ये इसके फोटोज लेके आ सनसेट बट मेरे को नहीं चाहिए उधर फोटोज ले ना फोटोज अच्छे आएंगे फोटोग्राफी बाद में नहीं वो सनसेट तक नहीं रुकते बाबा सनसेट पे रुकने का है इधर अबे नहीं इधर नहीं रुक ये सनसेट पॉइंट है हां चल चलेगा जिसका जो पॉइंट है हां तो अपन शमशान से दूर उधर बैठेंगे ना जो सीटिंग बना है लड़कियों के लिए अच्छा नहीं है बड़ा मगरिब के टाइम पे शमशान वगैरह के नजदीक ओ माय गॉड तू हम लोग का भी लाइफ रिस्क में डाल देती है हम लोग का मतलब मेरा पापा का तो चलेगा पापा का क्या है देखो लोग प्री वेडिंग फोटोशूट कर रहे थे शादी से पहले वो लोग शमशान घर आके फोटोशूट अरे अभी करके वो लोग जा रहे मतलब बिफोर सनसेट या गोइंग बट ये सनसेट पॉइंट है यार सी ट्वाइलाइट इज नॉट अ नॉट अ गुड साइन फॉर एनी इन दिस ऑलमोस्ट सनसेट देख That's all for this vlog, you guys. According to me, from whatever I saw, two recommendations I think are must have from my end is even if you don't want to have a luxury getaway or a luxury trip or you want to spend a lot, have one meal at Suryagarh. Trust me, it's going to be worth your money. Itna tasty khana na maine kahin pe bhi nahi khaya hai, na Mumbai mein, na Rajasthan mein. Bohut tasty khana tha and plus the experience overall was really good. We just had one lal mas, one boti, some lasuni boti karke starter and the lassi was so good. I kid you not, you guys. Wo faluda लस्सी रही थी इतना होलसम खाना था और 5000 का बिल आया विच इज मुंबई के स्टैंडर्ड्स में तो रेगुलर हम कहीं पे भी खाने जाते हैं 5000 का बिल आ जाता है बट राजस्थान के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से आई थिंक आई स्पेंट अ लॉट बट डेफिनेटली सूर्यगढ़ वॉज एन एक्सपीरियंस इफ यू कैन स्टे देयर नथिंग लाइक इट बट डेफिनेटली टेक अ टेबल एटलीस्ट फॉर लंच और डिनर रिजर्व इट इन एडवांस एंड एक्सपीरियंस दैट इफ यू आर इन जैसलमेर एंड एक्सपीरियंस द डेजर्ट एंड द सैंड ड्यून्स एंड एवरीथिंग नाइसली विच वी डिड इन द लास्ट व्लॉग सो इफ यू हैवंट चेक्ड इट आउट देन चेक इट आउट लिंक विल in the description box for you bas mere hisab se to ye do cheez karni chahiye that's all for all the fun we had in Jaisalmer tomorrow morning we'll be checking out of this hotel and headed to Jodhpur so if you want to follow us on our journey don't forget to hit the subscribe button and the bell icon right next to it so that you get notified every time I upload a new video for today's video Saraskosh shout out goes to Priyanka Mishra thank you so much for watching and supporting my channel if you want to be a part of next video Saraskosh shout out you know what to do hit that subscribe button bell icon right next to it and also leave a comment down below saying hashtag Saraskosh And you get a chance to be part of my next video, Sarah Squad Shoutout. I will see you guys very soon in another video. Bye, guys. Love you.